पप्पू, क्या कर रहे हो? बहुत जोरों की खांसी हो रही है। दवाई पी रहा हूँ। थोड़ी दवाई पी लूं। खांसी हो रही है। आपको भी खांसी हो रही है? दवाई है मेरे पास, आप भी पी लेना। ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब और फॉलो जरूर करना। पप्पू आपका प्यारा दोस्त 2 पैक के साथ। पप्पू भाई।